Fact number 1. हंस हमेशा जोड़े में रहते हैं। इनमें से अगर एक की भी मौत हो जाए तो दूसरे के मरने की संभावना भी बढ़ जाती है। हंस सच्चे प्यार की मिसाल होते हैं। Fact number 2. उल्लू एकमात्र ऐसा पक्षी है जो नीले रंग को देख सकता है। Fact number 3. जुनजुन चीटो दुनिया की सबसे छोटी चिड़िया है जो हमिंगबर्ड चिड़ियों की एक प्रजाति है। Fact number 4. अगर एक बत्तख के बच्चे ने पैदा होने के 10 मिनट बाद आपको देख लिया तो वो आपको ही मां समझने लगेगा। Fact number 5. हमिंगबर्ड का वजन 1 रुपए के सिक्के से भी कम होता है।